क्या ये काम करेगा? देखते हैं। तो यार इस ट्रिक को करने के लिए सबसे पहले हमें यार कुछ पाइप्स की जरूरत है, लेकिन भाई मैं यहाँ पे पाइप ले तो आया लेकिन ये मुड़ने वाला लेके नहीं आया, तो भाई इस वाले पाइप को फेंक देते हैं क्योंकि अब ये किसी काम का ही नहीं रहा। इसके बदले में भाई मैं दूसरा पाइप यहाँ पे लेके आ चुका हूँ जो कि रबड़ का है। अब इसको भाई यहाँ पे जल्दी से फिक्स कर देते हैं जिससे यार हमारी जो साउंड है वापस गोल घूम के हमारे पास आ जाए। अब वैसे देखते कि भाई काम करता है या फिर नहीं करता। वैसे मैंने कुछ इस तरीके का इसे बना दिया है जो कि आप देख ही पा रहे हो। अब इसके अंदर बोल के देख लेते कि भाई काम करता है या फिर नहीं करता। हेलो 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 हेलो। चला जा भोसड़ी।